हेलो, वेलकम बैक टू माय चैनल कुक एंड क्लीन विद संगीता। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी इम्यूनिटी बूस्टर टी रेसिपी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हमने ये टी कैसे बनाए हैं। फर्स्ट हम ऐड करेंगे एक सॉसपैन में 1 गिलास पानी। ये चाय का ग्लास है। हम बना रहे हैं 1 कप, इसलिए सारी क्वांटिटी हम 1 कप के हिसाब से डाल रहे हैं। अगर आप ज्यादा बनाएंगे तो क्वांटिटी आपको बढ़ाना पड़ेगा। तो इसमें हम डाल रहे हैं 3 लौंग, 1 इलायची, 3 गोलकी, 2 छोटे टुकड़े दालचीनी और इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा लेमन ग्रास। लेमन ग्रास अगर आपके पास नहीं है तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। और हम डालेंगे 1/4 टेबलस्पून जिंजर, ग्रेटेड जिंजर, और इसे हम ऐसे मिला देंगे और 5 मिनट के लिए इसे हम खौलने देंगे। देखिए 5 मिनट मेरा हो गया है, पानी खौल गया है। अब हम डाल देंगे 1 पिंच ग्रीन टी, ग्रीन टी डाल के 2-3 सेकेंड हम ऐसे बॉईल करेंगे और तुरंत गैस बंद करके इसे हम ढक देंगे 1 मिनट के लिए। अब इसे हम छान लेंगे। और इसमें हम डालेंगे 2-3 ड्रॉप लेमन जूस और 1 चम्मच हनी। और इसे अच्छे से मिला देंगे। इम्यूनिटी स्ट्रॉन्ग करने वाला टी मेरा बनके एकदम रेडी है। ये टी हम रेगुलर पीते हैं। अगर आप भी चाहते हैं अपना इम्यून सिस्टम को स्ट्रॉन्ग करना तो आप भी ये टी बना के पी सकते हैं। अगर आपको मेरा ये रेसिपी अच्छा लगा तो प्लीज आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए एंड शेयर कीजिए। हम फिर मिलते हैं एक न्यू वीडियो के साथ। तब तक के लिए टाटा।